तो दोस्तों जो अनबॉक्सिंग होने जा रही है वर्लपूल का रेफ्रिजरेटर है और मॉडल है इसका 72540 215 IMPS रॉय 3 स्टार। ठीक है जी। और इसकी अनबॉक्सिंग करने जा रहे हैं। पट्टी हमने पहले उतार दी इसकी, उतारने में टाइम लगता है फिर। और देखते हैं कैसा मॉडल मिलता है, कैसा कलर इसका। और ये चौकी वाला सेट है। देख पा रहे हैं ब्लू कलर में आया है और कलर अच्छा नहीं है, अभी तिरछा तिरछा सा हो रहा है, वैसे कुछ हो रहा दिखता है। दोस्तों इसको खोल के दिखाते हैं अंदर से स्पेस वगैरह इसके। देख पा रहे हैं स्पेस काफ़ी अच्छा आता है इसमें। साइड में बोतल रखने का बहुत स्लैब इसमें ज़्यादा दी होती हैं और आप देख पा रहे हैं। और वर्लपूल है, फ्रिज के मामले में तो शायद वर्लपूल नंबर 1 पे है। इसका रेफ्रिजरेटर भी आप देखेंगे तो काफ़ी जगह मिल जाती है रेफ्रिजरेटर में भी। और ये टफन स्लैब है इसकी। अब हटा गया घूंघट इसका। ये देखो फूल कलर कितने प्यारे हैं, अच्छे हैं। और 3 स्टार रेटिंग के साथ है। तो बेस्ट प्राइस पर ख़रीदारी के लिए ऑनलाइन अगर लेना है तो www.mkg ग्रुप्स विजिट करें। और अगर ऑफलाइन के लिए ओम इलेक्ट्रॉनिक्स, बुद्ध बाजार चौक, पूजा कॉलोनी, लोनी, गाजियाबाद आएँ और लेकर जाएँ बेस्ट प्राइस पर।